Dear students, hope you are doing well. Today we are here with our economic topic, that is chapter 9, national income. So national income, we can say, plays a very major role which shows up the development of a country. कोई भी नेशन का डेवलपमेंट जानना हो तो थ्रू इट्स नेशनल इनकम वी कैन एबल टू जस्टिफाई. Or what do you mean by national income, we can say. So the national income is the total amount of income occurring to a country from economic activities in a year time. जैसे हर एक स्कूल का एक एकेडमिक ईयर होता है, इन द सेम मैनर नेशनल इनकम को भी ईयर वाइज जस्टिफाई किया जाता है. तो एक ईयर में इकोनॉमिक एक्टिविटीज के थ्रू कितना इनकम या टोटल अमाउंट ऑफ इनकम अकर हुआ है किसी कंट्री को, दैट इज वी कॉल्ड एज नेशनल इनकम. व्हाट टाइप ऑफ इनकम इट इंक्लूड्स? इट इंक्लूड्स पेमेंट्स मेड टू ऑल रिसोर्सेस, इधर इन द फॉर्म ऑफ वेजेस, इंटरेस्ट, रेंट, प्रॉफिट एंड सो ऑन. ठीक है, सो यहाँ इस चैप्टर में विल रीड एवरीथिंग अबाउट नेशनल इनकम, जिसमें हम कहीं ना कहीं GDP या NDP या ये सारे जो प्रोवर्ब्स है, राइट, वर्ब्स है, उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे. श्योरली इसके नेशनल इनकम को कैलकुलेट करने के कुछ फॉर्मूलाज भी होते हैं, उसके बारे में भी विल गो थ्रू इट. सो लेट्स स्टार्ट इट. लेट्स सी द इंट्रोडक्शन फर्स्ट. National income is a basic concept of macroeconomics. In the concept of national income, an attempt is made to measure economic activity of the whole country. National income एक basic concept है. Macroeconomics, हमने दो type of economics देखे थे, micro यानी small level, ठीक है, macro यानी huge level, जिसको हम कहते हैं large scale industries या ऐसे level, बड़े बड़े level की economics में ये इसका basic concept है national income का. तो इस concept में, national income के concept में एक attempt की जाती है कि हम economic activities पूरी country में कितनी हो रही है और उसमें से हम कितना कमा रहे हैं उसको measure किया जाता है. तो total amount of income we are earning through all such economic activities, that is we call national income. The national income of a country is a balance sheet of the performance of its economy. हमारी country ने कौन से year में कैसा performance किया है ये हमें उसकी बैलेंस शीट से पता चलता है. तो ये बैलेंस शीट अ टाइप ऑफ बैलेंस शीट हो गई या एक टाइप ऑफ मेजर हो गया जिससे हमें पता चलेगा कि हमारी इकोनॉमी कौन से वर्ज पे है. गेटिंग के पिछले साल से इस साल को हम कंपेयर करें तो हमें पता चलेगा कि हमारी इकोनॉमी किस हद तक डेवलप्ड हुई है या नहीं हुई है या कौन से चेंजेस की जरूरत है. सो हम उसके बेसिस पर अपने कंट्री का परफॉर्मेंस जज कर सकते हैं. National income familiarizes us with the economic health of the economy. हमारी country की economic health कैसी है ये हमें पता चलेगा national income से, कि if we are developing, अगर हमारी national income every year में काफी good percentage में increase हो रही है, so we can able to say that हमारी economic health बहुत अच्छी है. Financial condition of a country is quite good, we can say that. If the national income of an economy increases, it is generally a symbol of well-being, and if the national income of an economy is low and increases slowly, it can be said that it is a symbol of unhealthiness of an economy. Obvious है, हमारा एक economic का graph अगर increase हो रहा है तो हम कहेंगे कि भाई national income increase हो रही है, यानी हमारी economy काफी speedily हम कहेंगे कि आगे बढ़ रही है या developed हो रही है. बट अगर हमारे national income का जो economic graph है वो lower है या slow speed में आगे बढ़ रहा है, then we called it that के हमारी economy अभी unhealthiness है. I can say कि today we are facing such type of issues. ठीक है, एक कोरोना के टाइम में वी हैव फेस लॉट्स ऑफ अनहेल्दीनेस ऑफ इकोनॉमी.
In short, national income is used as a criterion of the economic prosperity of a country. तो कहीं ना कहीं national income को एक criteria ले सकते हैं कि वो हमारी economic prosperity country की judge करता है कि हमारी economic prosperity कैसी है, उसका criteria हमें national income से पता चलेगा कि developed है, underdeveloped है या इस साल कोई फायदा नहीं हुआ. जैसे in this corona time we can justify कि कहीं ना कहीं ऐसा काम नहीं हुआ है. Getting? So let's move further. Generally, the market value of final products and services produced by using national wealth with capital and labor during a year in a country is called national income. अब national income किसे कहते हैं? Market value में कोई भी final products या services जब produced होती है, right? National wealth को use करते हुए इसके साथ उसका कैपिटल, लेबर, उस पर्टिकुलर ईयर में, ठीक है, ये सारी चीजों का जब यूज होता है नेशनल वेल्थ के साथ, तो उसे हम कहेंगे नेशनल इनकम. यानी मार्केट वैल्यू में अगर आप एक प्रोडक्ट या सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो या प्रोड्यूस कर रहे हो, तो आप उसमें नेशनल वेल्थ को यूटिलाइज करोगे, उसकी कैपिटल को, लेबर को, राइट. तो इन शॉर्ट आप कुछ ना कुछ अपनी कंट्री को बैक दे रहे हो, ठीक है. आप डेवलप्ड होगे तो ऑटोमेटिकली नेशनल इनकम डेवलप्ड होगी. यू ऑल नो अबाउट पर कैपिटा इनकम, राइट. तो पर कैपिटा इनकम कैलकुलेट होती है. पर कैपिटा इनकम अगर डेवलप यानी बढ़ रही है, तो इन शॉर्ट वी कैन से नेशनल इनकम विल आल्सो इंक्रीज. फाइन. सो देयर आर इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स लाइक जीएनपी, एनएनपी, जीडीपी एंड एनडीपी ऑफ नेशनल इनकम. इसे हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे कि क्या है. तो नेशनल इनकम में उसे कैलकुलेट करने के लिए ये कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स है, ठीक है, जिसमें से जीएनपी वी कैन कॉल्ड ग्रोस नेशनल इनकम एंड सो ऑन. नेक्स्ट, दीज आर आल्सो यूज्ड टू कंपेयर टू कंट्रीज इकोनॉमिक्स. ये सारे जो टर्म्स है, इसे हम दो कंट्रीज के इकोनॉमिक को कंपेयर करने में भी यूटिलाइज करते हैं कि सपोज हमारा जीएनपी यहाँ का ये है, दूसरी कंट्री का जीएनपी कितना है. वी कैन कंपेयर इट एंड वी कैन एबल टू गेट के कौन पीछे है या कौन कितना डेवलप्ड है. However, what actually is the national income? How is it created? How can it be measured? Which are various methods of its measurement? Certain problems arise while measuring the national income. तो ये बहुत सारे questions arise होते हैं जब हम national income को measure करते हैं. Whether the monetary income should be found out or the real income should be found out, let us be familiar with all these concepts. अब क्या करना चाहिए, जैसे हमने कहा कि सर्टेन प्रॉब्लम्स अराइज होते हैं व्हाइल कैलकुलेटिंग नेशनल इनकम, कि हमें पहले मॉनेटरी इनकम फाइंड आउट करना है. सी, मॉनेटरी इनकम, रियल इनकम, ये सारे टर्म्स वी हैव ऑलरेडी लर्न एंड इट्स नाउ नोन टर्म्स. आप इसको अच्छे से जानते हो, ठीक है. तो हमें मॉनेटरी इनकम फाइंड आउट करनी चाहिए या हमें रियल इनकम फाइंड आउट करनी चाहिए, क्या करना चाहिए टू कैलकुलेट नेशनल इनकम. सो लेट्स बी फैमिलियर विद दिस. Let's learn the meaning of national income. General meaning, general भाषा में इसको क्या कहते हैं? The monetary value of the total production in agricultural industries and service sector in a country during a year is the national income of the country. You just Google it out के suppose 2019 or 2020 में agriculture production कितना हुआ या agriculture का national income में कितना percentage है. You will get out के agriculture ने national income में कितना अपना एक percentage दिया, industries का क्या है. तो अगर हम total production find out करें monetary value का यानी money value का, तीनों ही sector को combine करके particular year का, जैसे मैंने कहा 2019 to 2020, ठीक है. तो ऐसे आप बहुत सारे पिछले years भी find out कर सकते हो. तो उस वक्त का national income कितना है we can able to get, क्योंकि 19 और 18 का ऑलरेडी वी हैव फाउंड आउट, वो हमारे पास ऑलरेडी डेटा होगा. अब ये 19 और 20 का अगर हमें फाइंड आउट करना है, हमने कर लिया सपोज, उसे हम कंपेयर करेंगे कि भाई 18-19 में क्या हाल था नेशनल इनकम का, अब क्या है, कितने परसेंटेज इंक्रीज हुआ. अगर एग्रीकल्चर है तो एग्रीकल्चर में कितना परसेंटेज नेशनल इनकम इंक्रीज हुआ, इंडस्ट्रीज में कितना परसेंट आया, सर्विस सेक्टर में. सो वी कैन एबल टू गेट के कौन सा सेक्टर कितना डेवलप्ड हो रहा है, कितने परसेंटेज में, और हमें क्या क्या डिसीजन मेकिंग में भी हेल्प आउट करेगा कि नेक्स्ट प्रोसेस हमें क्या करनी है. व्हेन वी से दैट द नेशनल इनकम ऑफ इंडिया इज 128 लाख करोड़,
It means that the goods and services of rupees 128 lakh crores have been produced during 1 year in agriculture, industries and service sector. अगर हम ये कहें कि हमारी national income India का जो है वो 128 lakh crores है, इसका मतलब ये है कि हमने एक particular year में तीनों ही सेक्टर का मिला के हमने 128 लाख करोड़ गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस्ड किए हैं. ओके, नाउ वी विल स्टडी द मीनिंग अकॉर्डिंग टू आवर इकोनॉमिस्ट. राइट, हमारे इकोनॉमिस्ट क्या कहते हैं कि नेशनल इनकम क्या है. फर्स्ट ऑफ ऑल अल्फ्रेड मार्शल क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि प्रोडक्शन बेस्ड डेफिनेशन उनका मानना है. लेट्स सी प्रोडक्शन बेस्ड डेफिनेशन क्या है. The net production of physical, tangible and non-physical service things by using national wealth lent with capital and labor in a country during the year in the, sorry, is the national income of the country. बहुत अच्छे से इसने explain किया है. सी, हमारा जो net production होता है, net production यानि physical goods और non-physical goods, जिसे हम कहते हैं tangible and intangible. Tangible, that goods which we can see, touch, जो फिजिकल है. नॉन फिजिकल यानी वो गुड्स जिसको हम देख नहीं सकते, हम टच नहीं कर सकते, बट वी गेट इन फॉर्म ऑफ सर्विसेज. ये दोनों ही नेट प्रोडक्शन को हम, जब वो चीज हमें मिलती है नेचुरल वेल्थ से, नेचुरल वेल्थ से यानी हमें कोई भी चीज प्रोड्यूस करनी है, वी रिक्वायर्ड अ लैंड जिस पर आप काम करोगे. अगर मुझे फिजिकल गुड्स बनाने हैं, मुझे कुछ गुड्स प्रोड्यूस करने हैं, मैं फैक्ट्रीज लगाऊं, मैं फर्म रेडी करूं, तो दैट रिक्वायर्ड अ लैंड. ठीक है, जिसके लिए मुझे कैपिटल देना पड़ेगा, मुझे अपने कंट्री का कैपिटल यूज करना है, मुझे अपनी कंट्री का लेबर यूज करना है एक पर्टिकुलर ईयर में. तो उससे मैंने जो गेन किया या हमारी कंट्री को जितना मुनाफा हुआ, दैट इज बी कॉल्ड द नेशनल इनकम ऑफ अ कंट्री. ठीक है, प्रोफेसर मार्शल लेज स्ट्रेस ऑन नेट प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज इन द डेफिनेशन एंड देयरफॉर दिस डेफिनेशन इज प्रोडक्शन ओरिएंटेड. अब सबसे ज्यादा स्ट्रेस प्रोफेसर मार्शल किस पर देते हैं, वो स्ट्रेस देते हैं नेट प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विस, कि गुड्स और सर्विस में नेट प्रोडक्शन कितना हुआ है. राइट, उस पर ज्यादा वो जोर दे रहे हैं. आई थिंक इफ यू आर अवेयर विथ नेट प्रोडक्शन, नेट क्या होता है आपने अकाउंट्स में पढ़ा होगा. राइट, कि नेट प्रोडक्शन या नेट किसे कहते हैं. तो सबसे ज्यादा स्ट्रेस यहाँ पे प्रोफेसर मार्शल जो है वो नेट प्रोडक्शन ऑफ गुड्स और सर्विस में देते हैं, और उनका यही एक डेफिनेशन है जिसका हमने अभी देखा कि अल्फ्रेड मार्शल कौन से बेस पर डेफिनेशन दे रहे हैं, प्रोडक्शन बेस पर डेफिनेशन वो दे रहे हैं. ठीक है, अब मैं नेट, अगर अभी भी किसी बच्चों को नहीं पता तो लेट मी क्लियर इट. नेट का मतलब होता है कि टोटल प्रोडक्शन में से आपने, चलो कि जितना भी प्रोड्यूस किया और सेल किया, ठीक है, आपने जो भी इनकम अर्न किया, बट उसे, उस प्रोडक्शन को बनाने में, उस प्रोड्यूस करने में कितना खर्च हुआ, ठीक है, वो आप जब निकाल दोगे तो आपका जो प्रॉफिट अमाउंट बचता है वो हम कहते हैं नेट प्रोडक्शन. गेटिंग, सो उससे कैलकुलेट किया जाता है. नाउ कम्स इरविन फिशर. इनका जो डेफिनेशन है वो कंजम्पशन बेस्ड डेफिनेशन है, वो कंजम्पशन में मानते हैं कि, चलो आगे हमने देखा मार्शल कहते हैं कि प्रोडक्शन बेस्ड डेफिनेशन वो दे रहे हैं यानी कितना प्रोड्यूस हुआ. राइट, नेट प्रोडक्शन के बेस पर वो बता रहे हैं कि नेशनल इनकम हम काउंट कर सकते हैं. ये कह रहे हैं कि सिर्फ प्रोडक्शन बेस नहीं पर कंजम्पशन बेस्ड डेफिनेशन दे रहे हैं, दैट मीन्स कि प्रोडक्शन तो हुआ बट उसमें से कंज्यूम कितना हुआ. मैंने आज 1000 गुड्स प्रोड्यूस किए बट उस 1000 गुड्स में से कितने सेल हुए. गेटिंग, वो जो कंजम्पशन यानी कितने कंज्यूमर्स ने उसे कंज्यूम किया, उनके बेस पर नेशनल इनकम तय होगा. लेट्स रीड आउट द प्रोपोर्शन ऑफ डायरेक्ट कंजम्पशन ऑफ गुड्स एंड सर्विस बाय द पीपल ऑफ अ कंट्री ड्यूरिंग अ ईयर इज कॉल्ड अ नेशनल इनकम. ये भी बात सही है कि सिर्फ प्रोडक्शन क्यों, अगर वो प्रोडक्शन सेल ही नहीं हुआ है. राइट, वो प्रोड्यूस्ड लोगों तक पहुंचा ही नहीं है तो काय का नेशनल इनकम. गेटिंग, सो ये कंजम्पशन को ज्यादा स्ट्रेस देते हैं कि डायरेक्टली हमारी कंट्री के लोगों ने एक पर्टिकुलर ईयर में कितने गुड्स और सर्विस को कंज्यूम किया, कितनों को उसका फायदा मिला, वो हम उसे कहेंगे नेशनल इनकम.
Fisher has laid stress on consumption of physical and non-physical goods and services in this definition. Therefore, definition is consumption-oriented. फिशर ने सबसे ज्यादा स्ट्रेस कंजम्पशन पे दिया है, दोनों ही टाइप के गुड्स को, टेंजिबल एंड इनटेंजिबल, सर्विस एंड गुड्स एंड सर्विस पर, राइट? और इसीलिए इसको हम कहते हैं कंजम्पशन ओरिएंटेड डेफिनेशन, ठीक है? अब आता है एसी पिग्याओ, ये कहते हैं मनी बेस्ड डेफिनेशन. इनका मानना ये है कि कितना पैसा आया, राइट? आपने प्रोड्यूस किया, ठीक है, लोगों ने कंज्यूम किया, ठीक है, बट उन प्रोडक्शन और कंजम्पशन से कितना पैसा जनरेट हुआ, तो इनका डेफिनेशन मनी बेस्ड डेफिनेशन है. नेशनल इनकम इज अ फ्लो ऑफ दोज थिंग्स और गुड्स एंड सर्विसेज हुज पेमेंट्स हैव बीन डन थ्रू मनी. अब मैंने कहा कि चलो प्रोडक्शन हमने कर दिया, लोगों ने कंज्यूम भी किया, अब अभी तो उधारी का जमाना है, लोन पे चलता है सब कुछ, गेटिंग? सो 100% पेमेंट कितने गुड्स का आया. बहुत बार हो सकता है कि कोई किसी ने पेमेंट नहीं किया हो, बहुत सारे लोग खा जाते हैं, लेके भाग जाते हैं, राइट? या इनसॉल्वेंट डिक्लेयर हो जाते हैं. तो पैसा कितनों का आया, वो जो पेमेंट होगा वो होगा, उसके बेस पर हम प्रेजेंट कर सकते हैं कि भाई हमारा नेशनल इनकम इतना है. हमें सारे क्राइटेरियाज को स्टडी करना होगा, ठीक है, नेशनल इनकम को काउंट करने के लिए. इसलिए हमने आगे डिस्कस किया कि नेशनल इनकम को जब हम काउंट करते हैं तो बहुत सारी दिक्कत आती है. जैसे हम मॉनेटरी बेस पर काउंट करें, रियल इनकम के बेस पर काउंट करें, क्योंकि इसके सारे सबके माइनस पॉइंट है और प्लस पॉइंट भी है, राइट? तो ये साफ बोलता है कि भाई कितने गुड्स और सर्विस को यूज किया, उसके पेमेंट हो चुका है मनी के थ्रू, या इसे मनी के थ्रू इजिली हम प्रेजेंट कर सकते हैं, देन वी कॉल इट एज अ नेशनल इनकम. In other words, the total income of a society along with the foreign income, which can be easily measured with the help of money, is the national income. National income यानी money calculation, कि हमने जो income की है, उसे हम in terms of money की help से हम इसे measured करेंगे. वो चाहे हमारी total income society की हो या foreign income हो, जो कुछ भी है, अगर हम उसे पैसों की बदौलत calculate कर सकते हैं, measured कर सकते हैं, तो हम उसे कहेंगे national income. In this definition, Pigou lays stress on money. Therefore, this definition is money-oriented. क्योंकि यहाँ पे money पर ज़्यादा stress दिया गया है, इसलिए ये definition money-oriented definition है, right? Inferences based on various definition. अब हमने ये जो अलग-अलग definition समझी, right? इसके base पर हम judgment pass करते हैं कि कैसे इसे national income को कौन से ways में हमें measure करना चाहिए. First, national income is a measurement of income obtained in a definite period of a 1 year. एक year में, एक definite period में हमें कितनी income हुई, उससे हम measure कर सकते हैं national income का. Second, in national income, the final products and services are considered. National income पे raw products और service को count नहीं किया जाता. अगर उस raw product और service को हम sell कर रहे हैं, but उसके बाद भी वो raw product कभी ना कभी finished goods में convert होंगे और उसके बाद उससे जो income होगी, right? तो इसलिए यहाँ पे हमेशा final products and service को ही consider किया जाएगा. National income is a monetary value of final products and services. फाइनल प्रोडक्ट्स और सर्विसेज से जो मॉनेटरी वैल्यू जनरेट होती है, मनी वैल्यू जो जनरेट होती है, उसे काउंट किया जाता है नेशनल इनकम में. नेशनल इनकम इज कैलकुलेटेड आफ्टर डिडक्टिंग डेप्रिसिएशन, यानी सारे खर्च को आप डिडक्ट कर दो, उसके बाद जितना प्रॉफिट अमाउंट बचता है, दैट इज अवर नेशनल इनकम, गेटिंग? हमने 100 रुपए प्रोड्यूस करने में लगाए और हमें सिर्फ 110 रुपए मिला, तो वो 10 रुपए जो हमारा है, दैट इज अवर प्रॉफिट, दैट वुड बी काउंट, ओके? गुड्स एंड सर्विसेज शुड बी प्रोड्यूस्ड और कंज्यूम्ड. वो गुड्स और सर्विस प्रोड्यूस्ड भी हुआ है और उसका कंजम्पशन भी होना चाहिए, और उसके बाद उसमें से मॉनेटरी वैल्यू जनरेट होनी चाहिए, तो वो नेशनल इनकम तक पहुंचेगी या उसे हम नेशनल इनकम में काउंट कर सकते हैं. नाउ कम्स नेशनल इनकम एंड नेशनल प्रोडक्ट. ये क्या है? Generally, national income and national products are considered one and similar. Usually, हम इसको दोनों को same कहते हैं, क्योंकि जो national products है, उसको जब बेचा जाएगा, उसमें से ही income generate होगी, and that would be count as national income. But इसका actually यहाँ थोड़ा differences है, तो वो हम समझेंगे कि क्या difference है. National income को समझते हैं.
The sum of total income obtained from the contribution of four factors of production in national production is the national income. एक टोटल इनकम ऑप्टेन हुई है राइट चार फैक्टर्स के कंट्रीब्यूशन से, और वो भी चार फैक्टर्स कौन से, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के कंट्रीब्यूशन से जो टोटल इनकम जनरेट हुई है उससे नेशनल प्रोडक्शन में काउंट किया जाएगा और उससे उससे जो पैसा जनरेट होगा वो होगा नेशनल इनकम. अब वो फोर फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन क्या है, तो नेशनल इनकम इक्वल्स टू रेंट वेजेस इंटरेस्ट प्रॉफिट. ये चार का हम जब टोटल करेंगे सम निकालेंगे यानी टोटल करेंगे प्लस करेंगे, इन चार की हेल्प से हमें जो टोटल इनकम जनरेट हुई है नेशनल प्रोडक्शन को जनरेट करने में और उस नेशनल प्रोडक्शन की वजह से जो पैसा जनरेट हुआ है वो होगा हमारा नेशनल इनकम. फोर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कौन से, रेंट प्लस वेजेस प्लस इंटरेस्ट प्लस प्रॉफिट इक्वल्स टू नेशनल इनकम. नेक्स्ट कम्स नेशनल प्रोडक्ट. ये क्या है, the sum of total production value of final products and services obtained by various factor of production in various sectors. अब total production की value को और कौन से value को, final products और goods की value, जो भी products और services final हो चुके हैं यानी finalized हो गए हैं उसमें सारे process हो चुका है वो जब obtained होता है बहुत सारे factors of production को हर एक सेक्टर में यूटिलाइज करते हुए, सेक्टर्स यानी एग्रीकल्चर इंडस्ट्री सर्विस, हर एक सेक्टर में हमें लैंड रेंट लेबर सब कुछ चाहिए फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, ये सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को हर एक सेक्टर्स में राइट यूटिलाइज किया जाता, उससे जो टोटल प्रोडक्शन होगा फाइनल गुड्स और सर्विस का उसे जब सम अप करेंगे एक पर्टिकुलर ईयर में तो हमारा नेशनल प्रोडक्ट बनेगा. National product is goods and service produced by various firms in a country during a particular year. किसी भी particular year में एक country में बहुत सारे national products जैसे कि goods और service produce हुए हैं अलग अलग form में firms में sorry उसे हम कहेंगे national product. तो national product कैसे हम justify करेंगे, तो national product यानी total production of agriculture इंडस्ट्रीज सर्विस सेक्टर, यानी ये तीनों सेक्टर्स को सम अप करेंगे, तीनों सेक्टर्स के गुड्स सर्विस को फाइनल प्रोडक्ट्स को सम अप करेंगे और हमें क्या मिलेगा, नेशनल प्रोडक्ट. इफ अ स्टेट डज नॉट हैव इंटरवेंशन एंड नो फॉरेन ट्रेड द नेशनल इनकम एंड नेशनल प्रोडक्ट रिमेन सिमिलर. अगर किसी स्टेट के पास कोई टैक्सेस नहीं है, कोई सिस्टम ऑफ टैक्स नहीं है सपोज, या किसी भी तरह का इंपोर्ट या एक्सपोर्ट यानी कोई फॉरेन ट्रेड जैसी चीज नहीं है तो हमेशा नेशनल इनकम और नेशनल प्रोडक्ट सिमिलर रहेंगे, क्योंकि ना ही हम कोई टैक्स जनरेट कर रहे हैं, ना ही कोई गुड्स इंपोर्ट हो रहा है, ना ही कोई गुड्स एक्सपोर्ट हो रहा है, तो इनकम और प्रोडक्ट में कोई डिफरेंसेस होगा ही नहीं. ड्यू टू टैक्सेस नेशनल प्रोडक्ट इज हायर देन नेशनल इनकम. क्योंकि अगर अब हम टैक्सेस ले रहे हैं, हम सेल टैक्स पे कर रहे हैं इनडायरेक्टली, यानी हम कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं उसमें सेल टैक्स लगा हुआ होता है, तो क्योंकि हम टैक्सेस पे कर रहे हैं तो नेशनल प्रोडक्ट हमेशा हायर होगा नेशनल इनकम से, बिकॉज प्राइस इज हायर देन प्रोडक्शन एक्सपेंडिचर ड्यू टू टैक्सेस. क्योंकि प्राइस बढ़ जाएगा प्रोडक्शन के खर्चे से, क्यों, क्योंकि उसमें टैक्स इंक्लूड है. बिसाइड्स ड्यू टू सब्सिडीज गिवन बाय द गवर्नमेंट द नेशनल प्रोडक्ट इज लोअर देन नेशनल इनकम. बट इसके अलावा अगर गवर्नमेंट ने किसी प्रोडक्ट पर सब्सिडीज दी है तो क्या होगा, तो हमारा नेशनल प्रोडक्ट लोअर होगा नेशनल इनकम से, क्योंकि सब्सिडीज में हमारा जो इनकम है वो कट जाएगा, कम हो जाएगा. ठीक है, तो फिर जैसे कि मैंने कहा कि अगर कोई इंडस्ट्रीज एनवायरमेंटल बैलेंस को ध्यान में रखते हुए अपने प्रोडक्ट्स बना रही है, यानी वो पॉल्यूशन फ्री है, वो पॉल्यूशन क्रिएट नहीं कर रही, तो ऐसे इंडस्ट्री को बढ़ावा देने के लिए गवर्नमेंट उन्हें टैक्स की माफी दे सकते हैं या टैक्स में कम परसेंटेज दे सकते हैं, तो इसे हम कहेंगे सब्सिडीज. तो हमारा अगर कम टैक्स हम उससे ले रहे हैं, हम उसे सब्सिडी दे रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली हमारा नेशनल प्रोडक्ट लोअर हो जाएगा नेशनल इनकम से. इज इट क्लियर. नाउ कम सर्कुलर फ्लो ऑफ नेशनल इनकम.
यानी नेशनल इनकम का एक सर्कुलर फ्लो होता है जो एक दूसरे से डिपेंडेंट होता है और डिपेंडेबल होता है और एक दूसरे पर एक दूसरे से जुड़ा हुआ होता है, राइट? इसलिए इसको सर्कुलर फ्लो कहा है. इन टर्म्स ऑफ थियोरिटिकल एक्सप्लेनेशन देर आर टू टाइप्स ऑफ इकोनॉमी. अगर हम थियोरिटिकल के बेस पे जाए तो दो टाइप की इकोनॉमी है, क्लोज इकोनॉमी, ओपन इकोनॉमी. पहले जो थी दैट वॉज क्लोज इकोनॉमी, विच इज वी कैन से बाउंड्री से सीमित थी, लिमिटेड थी, जैसे प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन और लिबरलाइजेशन नहीं था उस वक्त के, उससे पहले का जो टाइम था वी कॉल इट एज अ क्लोज इकोनॉमी. एंड आफ्टर दैट इट कम्स और इट बिकम्स ओपन इकोनॉमी. द क्लोज इकोनॉमी इज द वन इन विच देर इज नो रोल ऑफ फॉरेन ट्रेड. एज आई एक्सप्लेन के ग्लोबलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, लिबरलाइजेशन नहीं था, यानी फॉरेन ट्रेड के साथ हमारा कोई लेना देना नहीं था. तो अगर ऐसे टाइप को इकोनॉमी को हम कहेंगे क्लोज इकोनॉमी. सच एन इकोनॉमी हैज नो इकोनॉमिक ट्रांजेक्शंस विद अदर कंट्रीज. ऐसे इकोनॉमी के कोई भी ट्रांजेक्शंस दूसरी कंट्रीज के साथ नहीं होते, वो इंडिया में ही एक पर्टिकुलर कंट्री में ही ट्रेड करता रहता है अंदर अंदर. दैट इज वी कॉल क्लोज इकोनॉमी. No goods, services and factor of production are exported and no goods, services or factor of production are imported in such countries. ऐसे closed economy में कोई भी country के goods, production या services country से बाहर नहीं जाते, यानी export नहीं होते और ना ही दूसरी countries के goods, production या services country में लाए जाते, यानी import भी नहीं होते. So this is called closed economy. Now look at the table or a chart here, we can say it's not a table. ये पूरा एक circular motion यहाँ explain किया गया है कि ये सब एक दूसरे से जुड़ा हुआ है. जैसे let's start with the honor of factor of production. ठीक है, honor of factor of production यानी family. ये arrow नीचे जा रहा है payment पर. Payments होगा, payment के बाद होगा क्या, एक प्रोडक्शन यूनिट बनेगा, यानी जिसको हम फर्म्स कहेंगे या प्रोडक्शन कहेंगे. इसके बाद इन प्रोडक्शन यूनिट्स को चलाने के लिए रेंट देना पड़ेगा, इंटरेस्ट लगेगा, वेजेस लगेगा, रिटर्न्स होगा, प्रॉफिट होगा, यानी इनकम होगा. अगेन ये किसके पास आएगा, ऑनर ऑफ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन. ठीक है, अब इसका दूसरा पार्ट देखते हैं. ऑनर ऑफ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के ऊपर के साइड यू कैन सी वन एरो इज गोइंग टू प्रोडक्शन यूनिट, यानी ऑनर ऑफ प्रोडक्शन, फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के अलावा इसमें फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन क्या लगेंगे, लैंड, कैपिटल, लेबर, एंटरप्रेनर, जिससे एक प्रोडक्शन यूनिट बनेगा. उसकी हेल्प से, लैंड, कैपिटल, लेबर, एंटरप्रेनर की हेल्प से एक प्रोडक्शन यूनिट जब बनता है, उसकी हेल्प से फाइनल गुड्स और सर्विसेज होगा. ठीक है, उससे क्या होगा, ये फाइनल गुड्स और सर्विसेज का हम एक्सपेंडिचर निकाल देंगे एंड देन वापस वो आएगा फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के पास. सो दिस इज बी कॉल्ड द सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम. ठीक है, सो हियर विल एंड आवर लेक्चर. Hope you understood the meaning, the introduction of national income, the calculation of national income, और बहुत कुछ इस पार्ट में हमने स्टडी किया. एंड ये मैं हर बार कहती हूँ दैट दिस इज योर 11th स्टैंडर्ड, दैट मीन्स ये पूरा इकोनॉमिक का बेसिक या बेस है. ठीक है, सो ये सारे टर्मिनोलॉजीज, ये सारे मीनिंग्स आपको जानना बहुत जरूरी है. ओके, सो होप यू अंडरस्टूड दिस वेल. विल मीट इन द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द सेम chapter. Up till, bye bye, take care all of you.